क्या हुआ भाई? पाऊँ ये वाला उठाए, मैं धक्का लगा देता हूँ। क्या पेट्रोल खत्म हो गया, साथ ही पेट्रोल पंप है। ठीक है भाई, चलो भाई। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? ठीक हो? ठीक है चाहिए। तो आज का ब्रांड न्यू व्लॉग करते हैं शुरू, एक और नए दिन के साथ। बाइक राइड पे यार निकल चुके हैं। आज भी रैंडमली अकेले बाइक राइड कर रहे हैं। मैं सोच रहा हूँ कि यार बाइक की थोड़ी बहुत मॉडिफिकेशन कराई जाए, जैसे कि इसके यहाँ पे स्टिकरिंग वगैरह टैंकी पे हो जाए, या टॉपों पे कोई स्टिकरिंग हो जाए। ठीक है, थोड़ी बहुत अपनी बाइक की लुक चेंज की जाए। ठीक है, लुक वगैरह चेंज करते हैं भाई तो सुबह सुबह ही ओ देखो फुल स्पीड फुल स्पीड। तो बाइक की जो सी हैं थोड़ी सी मॉडिफिकेशन वगैरह करेंगे। ठीक है, थोड़े दिनों तक जो सी है बाइक की हालत जो सी है चेंज कर देनी है, फुल पकड़ के चेंज, कि बाइक ऐसे लगे कि ब्रांड न्यू है। और दूसरा ये इस तरह लगे कि ये वो बाइक है ही नहीं भाई। स्टिकरिंग भाई कमाल की करानी है इस पर, फुल मज़ेदार स्टिकरिंग करवाएंगे इस पर। ठीक है, फुल लड़ी किस्म की टैंकी हो जाए टॉप पे, और देखेंगे मीटर पे भाई कुछ करवाएं या ना कराएं। ठीक है, ये जब मॉडिफिकेशन वगैरह इसकी करवाएंगे पता लगेगा भाई कौन कौन सी मॉडिफिकेशन इसमें करवाई जाए और कौन कौन सी ना करवाई जाए। मॉडिफिकेशन से ही पता लगेगा हमने कौन कौन सी करवानी है और कौन कौन सी नहीं करवानी, क्योंकि इस तरह तो पता लगेगा नहीं मुझे। जब स्टिकरिंग वाली शॉप पे जाऊंगा उधर जाके पता लगेगा भाई कि क्या क्या मॉडिफिकेशन कराई जाए और किस किस तरह से कौन सी स्टिकरिंग इस पर अच्छी लगेगी, देखेंगे भाई। ठीक है, बाइक अपनी फुल एक्शन बाइक तैयार कर लेनी है, तो बाइक की लुक फुल ही पकड़ के बदल देनी है। ठीक है, लगे ही ना अपने बाइक का हो भाई, लग रहा है सुबह सुबह की आजों से राइड है। और दूसरी बात बीच में रह गई है, दूसरी बात ये है कि भाई आपका भाई कोई ग्रुप वगैरह ढूंढ रहा है। फिलहाल एक के साथ बातचीत हुई है थोड़ी बहुत, वो कह रहे हैं कि भाई अभी तो हम बाइक राइड पे नहीं निकल रहे, थोड़े दिनों तक निकलेंगे। आप हमें वॉइस मैसेज करके पूछ लिया करें कि कोई सीन वगैरह है या नहीं बाइक राइडिंग का, तो करते हैं कोई वो भी। अब जिस दिन ग्रुप में राइड होगी भाई उस दिन मज़ा आएगा। ठीक है, क्योंकि ग्रुप की राइड का ज़्यादा ही मज़ा होता है भाई। ये इतनी ज़्यादा बाइकें वगैरह, और मैंने उसको पूछा है कि कम से कम भैया आपका ग्रुप कितना हुआ है, कहते भाई काफ़ी बड़ा है, जब आओगे तो देखोगे। और भाई समझ तो गए हैं भाई ग्रुप से मुराद क्या है। ग्रुप के अंदर भी राइड करेंगे, फ़िलहाल अभी रैंडमली अकेले ही राइड करने हैं। बातचीत हुई है, देखते हैं अब कब वो राइड पे निकलेंगे, क्योंकि जब उन्होंने राइड पे निकलना नंबर वगैरह भाई का लिया हुआ है। ठीक है, मैसेज करके पूछ लेंगे जिस दिन उन्होंने राइड पे निकलना होगा, फिर उस दिन चलेंगे भाई, उनके साथ भी राइड करेंगे। और देखेंगे भाई कि अकेले राइड करने का ज़्यादा मज़ा आता है या फिर उनके साथ राइड करने का ज़्यादा मज़ा आता है। पता भी तो लगना चाहिए ना भाई, अकेले राइड करने में मज़ा ज़्यादा है या ग्रुप के अंदर राइड करने में। मेरे ख्याल से जहाँ तक क्या भाई ग्रुप के अंदर बंदा राइड करेगा ना मज़ा आएगा, क्योंकि एक ग्रुप के साथ चलना,
ठीक है। हाय हाय हाय, क्या बात है। चलो वो भी होगी अपनी बात, ठीक है। ग्रुप वाली हमने बात कर ली है। फिलहाल भाई कह रहे थे कि अभी आजकल तो हम निकल नहीं रहे राइडिंग पे, तो जब चलेंगे तब आपको वॉइस मैसेज करके बता देंगे। भाई का नंबर ले लिया था, अब उनको कहना यार भाई हमें भी ग्रुप में ज्वाइन करा दो कि अगर ग्रुप में कोई बातचीत है, मैसेज वगैरह है, तो हमें तो पता लग जाए ना। इस तरह कैसे पता लगेगा हमें कि राइडिंग पे जा रहे हैं नहीं। अब बस एक मिशन है भाई, उनको कहना कि भाई ग्रुप का नंबर या ग्रुप में ऐड करवा दें हमें भी। चलो अब थोड़े दिनों तक अपनी बाइक की फुल लुक बदल देनी है, पकड़ के स्टिकरिंग वगैरह करा कर इसकी फुल लुक बदल देंगे। लगेगा ही नहीं कि ये हमारी पुराने वाली बाइक है, कि लुक की इस तरह की बदल देनी है। लोग रॉन्ग वे जा रहे हैं। रॉन्ग वे बंदा भी कहता है कि चलो एक आधा जा रहा है, सारे रॉन्ग वे जा रहे हैं। और साथ ही साथ भाई आपके भाई का जो सा क्रैश हुआ था वो हाथ सही हो गया है, ठीक है। ये देखो, ये जो सा क्रैश हुआ ये सारा सही हो गया आपके भाई का, ठीक है। कम से कम इसको 1.5 हफ्ता लगा, 1.5 हफ्ते में, 1.5 से 2 हफ्ते में सही हो गया है। 1.5 को हफ्ता लगा, 1.5-2 हफ्ते ही लगे हैं, सारे हम सही हो गए हैं अपने। और अब दूसरी बात रहेगी, आपको कहा हुआ था अब बाइक राइड के मतलब का हमने कुछ चीज़ें मंगवाई हुई हैं, तो वो भी अब आपको थोड़े दिन तक अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे, क्योंकि अभी तक वो चीज़ें आई नहीं हैं। थोड़े दिन तक उसकी भी अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे, ठीक है। क्या हुआ भाई? पाँव ये वाला उठाए, मैं धक्का लगा देता हूँ। भाई को जहाँ से पेट्रोल पंप पे पहुँचाते हैं, ये साथ ही पेट्रोल पंप है, ठीक है। भाई का पेट्रोल ख़त्म हो गया, साथ ही पेट्रोल पंप है। ठीक है भाई, चलो भाई। भाई बड़ी मुश्किल से ऐसे चला रहे थे जैसे बंदा साइकिल नहीं चला रहा होता, उस तरह बड़ी मुश्किल से। हाय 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 हाय। चलो साथ ही था पेट्रोल पंप, थोड़ा सा ही आ गया था, धक्का लगा दिया, पेट्रोल पंप पे पहुंच गए हैं। आपका भाई अभी फ़िलहाल बहुत ही ज़्यादा स्ट्रगल कर रहा है, ठीक है, क्योंकि रूटीन ये हुई पड़ी है, 6 को घंटे सोता हूँ, ठीक है। रूटीन में अब क्या हुआ पड़ा है, रूटीन में हुआ पड़ा है कि भाई सुबह उठना है, वीडियो बनानी है, फिर आपके भाई ने शॉप पे जाना है काम के लिए, ठीक है। वहाँ से आना है रात को 10, साढ़े 10, 11 बजे, घर आके फिर आपके भाई ने खाना वगैरह खाना है, खाना वगैरह खा के फिर आपके भाई ने खाना खाना, घर आके पहले फ्रेश होना, खाना खाना, सोते सोते आपके भाई के 12, साढ़े 12, 1 हो जाएगा। सुबह उठना कितने बजे है? 6 बजे, साढ़े 6 बजे आँख खुल जाती है, ठीक है। 6, साढ़े 6 आँख खुल जानी है, उठना, उठ के फिर जो सा है हमने करना है नाश्ता, फिर से इसी तरह शॉप पे, फिर वीडियो एडिटिंग करने का बीच में से टाइम वगैरह सब कुछ कर करा के मिला जुला के बहुत ही मुश्किल से 2 दिनों के अंदर एक वीडियो बना के आपका भाई आप लोगों के लिए भाई यूट्यूब पे डालता है। स्ट्रगल तो कर रहे हैं, आप देखते हैं।
आप लोग यार ना वीडियो को लाइक करते हो ना चैनल को सब्सक्राइब करते हो, और मैं जो हूँ इतनी मुश्किल से भाई वीडियो बना रहा हूँ। बस आज की वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को कर दो सब्सक्राइब। न्यू ब्लॉग में मिलेंगे भाई। अभी भाई ठुकते ठुकते बचा हूँ, एंडिंग कर रहा था और आगे जो सा लगते लगते बचे हैं। आज की वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को कर दो सब्सक्राइब। न्यू ब्लॉग में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।